नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको ग्लाइटस सिरप का रिव्यू बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। सब्सक्राइब करते टाइम बेल का आइकॉन दबाना ना भूले, क्योंकि मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो ये जो ग्लाइटस सिरप मार्केट में आता है, लिब्रा कंपनी का आता है, जो कि एक जानी मानी कंपनी है, लिब्रा ड्रग्स इंडिया लिमिटेड। ये 100 ml के बोतल के पैक में आता है। ये जो 100 ml का बोतल का पैक मार्केट में आता है, इसकी कीमत रहती है 75 रुपीज़, यानी 75 रुपये। ये दो पैकिंग में मार्केट में आता है, 100 ml और 150 ml। तो ये जो 100 ml का बोतल आपको बता रहा है, इसकी कीमत है 75 रुपीज़। तो पूरी जानकारी लेंगे, ये दवा क्या चीज़ के लिए चलती है, इसका यूज़ कैसा करना है, इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। ये दवा डॉक्टर के सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। ये दवा आपके नज़दीकी केमिस्ट के दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएंगी। इसके पैकिंग के बारे में देखेंगे, कैसे बोतल पैक में आता है। तो ये इसे ग्लाइटस बहुत ही बढ़िया बोतल पैक में आता है। 100 ml का ये बोतल का पैक रहता है। ये ऐसा लिक्विड फॉर्म में आता है। देखिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है इसका, कलर भी अच्छा है और टेस्ट भी अच्छा है। तो इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे, एक ग्लाइटस के अंदर क्या क्या कंटेंट कंपनी ने डाले हैं। दोस्तों, इसके अंदर अडुळसा, भरंगी, ज्येष्ठ मध, ग्याओझाबन, कंठकरी, ब्रूहटी एंड जिंजर। टोटली आयुर्वेदिक हर्ब, आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट से बनाया हुआ दवा है। तो ये जो टोटली जो आयुर्वेदिक दवा इसमें डाला है, जैसे कि अडुळसा, ये जो अडुळसा रहता है, इट इज़ अ यूजफुल फॉर ड्राई कफ, कोल्ड, सोर थ्रोट एंड चेस्ट कंजेशन। आपको जो सर्दी खांसी की जो शिकायत है, उसके लिए अडुळसा यूज़ किया जाता है मेनली। इसके अंदर 2 नंबर की जो कंटेंट है, भरंगी, इट इज़ वेरी फेमस फॉर हेल्दी रेस्पिरेटरी सिस्टम एंड टू गिव गुड रिदम टू वॉइस। तो आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक सिस्टम की जो शिकायत रहती है, खांसी के अंदर वॉइस का प्रॉब्लम हो जाता है, तो उसके लिए ये भरंगी बहुत ही यूज़फुल है। ये जो ज्येष्ठ मध है, ये आपका घसा खराब हो गया है या फिर आपको बार बार खांसी आती है, तो ज्येष्ठ मध का यूज़ किया जाता है। ये जो ग्याओज़ाबन है, ये आपके गले के अंदर दर्द, सूजन की जो शिकायत है, उसके लिए इसमें ऐड किया है। ये जो कंठकरी है, इट इज़ अ वेरी यूजफुल आयुर्वेदिक हर्ब यूज widely in the treatment of the cough, cold, asthma and such other respiratory tract infection। उसके लिए कंठकारी यूज किया जाता है। ये जो ब्रोंटी है, इट इज़ एंटी इंफ्लामेटरी यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ द रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। और लास्ट में जो जिंजर डाला है, ये वायु और कफ का नाश करता है। सांस विकार में ये यूज किया जाता है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर में इसका यूज किया जाता है। तो टोटली ये जो हर्ब, ये आयुर्वेदिक कंटेंट इसमें डाले हैं, बहुत ही बढ़िया कंटेंट का ये जो फार्मूला बनाया है, इसका बहुत ही बढ़िया फार्मूला कंपनी ने बनाया है। जो टोटली हर्ब लिए है, इट इज़ वेरी यूजफुल फॉर ट्रीट कफ। आपको जो सर्दी खांसी की तकलीफ है, गले में खराश है, आपका आवाज़ खराब हो गया है, आपको बार बार खांसी आ रही है, खांसी की वजह से सर्दी हो गई है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए बहुत बढ़िया दवा है ग्लाइटस। दोस्तों, आप बहुत सारे दवा यूज़ किया है आपने खांसी के लिए, लेकिन आपको रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, रिजल्ट नहीं पा रहे हैं आप खांसी के लिए दवा। तो ये दवा लेने के बाद आपको 100% रिजल्ट आएगा। बहुत ही रिजल्ट ओरिएंटेड दवा है, आजमाया हुआ फार्मूला है, बहुत ही लोगों ने इसको यूज़ किया है, बहुत ही लोगों को इसको अच्छा रिजल्ट पाया है लोगों ने। तो बहुत बढ़िया दवा है ग्लाइटस नेचुरल कप सप्लीमेंट विथ हनी। इसको हनी बेस है, तो उसके अंदर जो हनी बेस है, उसकी वजह से आपको जो टेस्ट है, वो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो दोस्तों, ये आयुर्वेदिक
सप्लीमेंट है, नेचुरल है, इसके वजह से इसके जाने माने कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसके डोसेस के बारे में देखेंगे कैसा लेना है। जनरली इसको छोटे बच्चे के लिए 5 ml का डोज लेना है, दिन में से 2 या 3 बार। अडल्ट के लिए 10 to 15 ml दिन में से 2 या 3 बार आप इसको ले सकते हैं। डोसेस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सलाह ले सकते हैं। तो बहुत बढ़िया फॉर्मूला है ग्लाइटस नेचुरल कप सप्लीमेंट विथ हनी, जो कि लिब्रा कंपनी ने बनाया है, एक जानी मानी कंपनी है। ऐसे ही आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।